होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिच ऑफ साउंड इज डिटरमाइंड बाय इट्स। पिच किस चीज से हम लोग डिटरमाइन करते हैं? एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड। इसका नहीं पता सर, मैं पूछे। एम्पलीट्यूड ये नहीं पता है। पिच साउंड तुमको पता है? नहीं, किसी को नहीं। पिच ऑफ साउंड इज डिटरमाइंड बाय, क्या बोलो, फ्रीक्वेंसी। सर एम्पलीट्यूड हमको लग रहा है। फ्रीक्वेंसी। पिच जो होता है ना वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंडेंट करता है। अच्छा, पिच पर और एक चीज डिपेंड करता है। लड़का का आवाज जो होता है वो थोड़ा सा भारी होता है, लड़की का थोड़ा सा पतला होता है। उसके पीछे रीजन कौन क्या सर है? क्योंकि वोकल कॉर्ड लड़का लोग का बड़ा होता है, 20 mm रहता है, और लड़की लोग का 15। हाँ, अब फ्रीक्वेंसी क्या होता है, कम होता है या फिर ज्यादा होता है? फ्रीक्वेंसी जितना ज्यादा होगा ना आवाज उतना ज्यादा पतला होगा। तो जो बच्चा लोग होता है या फिर लड़की लोग होती है ना उनका फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा होता है। फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगा तो फिर आवाज पतला आएगा।